देखो इंजन को ट्रॉली में रख के लेकर आए। तो इसमें पाइप की फिटिंग करेंगे ये, इसमें बेल्ट चढ़ा देंगे। ये बेल्ट चढ़ा रहे हैं, दोनों साइड बेल्ट चढ़ा देंगे ये। इसको स्टार्ट कर देंगे। ये स्टार्ट कर दें, पानी आना शुरू हो गया। कितने अच्छे से पानी आ रहा है।